हाँ। ये रास्ता अनट्रेवल्ड है, अभी तक नहीं गया है इधर कोई, तो तभी हम जा रहे हैं। नहीं भाई, रात को खतरा है, वापस चलते हैं। ऊपर नहीं है रास्ता मेरे को। इधर से जहाँ से इनको नहीं दिखेगा वापस आ जाएंगे। तो फिर फायदा क्या ऊपर जाने का यार, समझा कर यार, बहुत नींद आ रही है। कोई बात नहीं, ओ हार नहीं माननी है। देखिए गाइस हम कहाँ से जा रहे हैं, रास्ता नहीं है, पहली बार यहाँ से आए कोई, और हम ही आ रहे, और आगे रास्ता नहीं मिल रहा है। हमारी पूरी टीम अटक गई है यहाँ पे। ये देखिए हमारी टीम, और ये हम हैं यहाँ पे जंगल में फंस गए हम। आगे रास्ता नहीं मिल रहा है गाइस, इस रास्ते से कोई नहीं आया, हमें पता नहीं कहाँ से जाना है। रात को आए हम अंक, लेकिन हमारी घातक में पावर है अभी। ये देखिए प्रतीक जंगल में अंदर, प्रतीक जंगल में बैठा हुआ है। अखिल भी आ गया है, प्रतीक, और आगे आदित्य और अभय है। हाँ एक बार चेक करेंगे। हाँ पीछे बंदे भी, पीछे कितने बंदे, हमारे 2 बंदे हैं, हैरिस और चंदन, ये वंश, ये हम टोटल 10 बंदे हैं। हम कंटिन्यू आगे, लेकिन अभी वीडियोस देख रहे हैं तो अभी हम बंद करते हैं थोड़ी देर के लिए, आगे मिलते हैं आपसे। गाइस यहाँ फंस गए हम। हाँ हैं हैरिस तो आ गया बीच में, पीछे तेरे पास लाइट नहीं है ना। चलो आजा आजा। गाइस फंस चुके हैं बहुत गंदे तरीके से, बहुत आराम से चलना पड़ रहा है। क्यों? आगे कांटे हैं। क्या है? इन कांटों से जाना पड़ेगा गाइस। चंदन बैठ बैठ। यहाँ तक पहुँच गए गाइस हम। आगे वंश हमारा वेट कर रहा है। इसमें पे नहीं रखना। क्यों कर रहा है? इसमें से निकल के आगे पहुँचेंगे। इस पत्थर पे नहीं रखना। क्यों? मकड़ियाँ आगे पहुँचने का ट्राई तो कर रहे हैं। चलो गाइस बैठ के गाइस बैठ के। ओके घना रास्ता साइड में रास्ता। वेट गाइस, रास्ता ढूंढते हैं। आओ इधर, नीचे बैठ। लेट्स फाइंड समथिंग गाइस, इधर से चलें। हाँ, नहीं भाई अर्जुन, अपने को ठीक है, बाकी लोगों को ठीक नहीं होगा। ओके कितना है? लेफ्ट में बस कितना मीटर 10 मीटर। कितना 10 यहाँ से मेरे हिसाब से ठीक है। वो यहाँ से देख, वो ये हटा के यहाँ से जा सकते ये हैं। कैसे पार करेंगे हम? ये नहीं कर सकते, दबा के नहीं कर करेंगे। सकते, पॉसिबल ही नहीं है। सूखी गाइस बहुत मुश्किल हो रहा है। आगे से जाना पड़ेगा। और आखिर आदित्य वापिस आ, आदित्य वापिस आ। ओ चल आगे चल, देखा यहाँ से जाए। ठीक है। नहीं वहीं से ठीक। अबे वो वहां पहुंच गया आगे, लाइट नहीं देखी तूने? बहुत जंगल, अभी वो अच्छा था मेरे हिसाब से। यहाँ पे बिल्कुल बैंड पोजीशन होना। गाइस कांटे हैं तो देख के प्लीज़ एक करके निकलना। ये बहुत जंगल, अभी वो अच्छा था मेरे हिसाब से। यहाँ पे बिल्कुल बैंड पोजीशन होना बहुत मुश्किल है यहाँ से निकलना। अब ये गलत जगह से आया। चल रुक। ठीक है। उसको आवाज दे। अबे बैग बचा रहा है पीठ। नहीं बैग पास मत करो, बैग पीठ बचा रहा है। इधर आगे कांटे हैं। आ जाओ गाइस, नीचे बैठ। ओए ठाकरे देख के, सबको लेके आ। अब कहाँ से चढ़ना है? इधर से। पहाड़ चढ़ सकते हैं क्या? मैं चेक करूं, तुम रुकोगे यहाँ पे? रुको गाइस, इतना अच्छा ट्रैक मैंने पहले कभी नहीं किया। इस ट्रैक में मज़ा ही आ गया पूरा। और ये कुछ शायद बैग फटा है या जिप खुली है, एक बार चेक करना पड़ेगा गाइस। अगर बैग फटा है तो प्रॉब्लम है।
शायद जिप खुली है सिर्फ। हाँ हाँ अखिल रुक जा। वंश कौन सी साइड है तू? आदित्य गया है? वेट कर मेरा। हाँ वापिस चलें? पीछे आ पीछे आ। आदित्य वापिस आ। उसको बोल वापिस आ। नहीं पत्थर पे नहीं, फंस चुके हैं इधर से, पत्थर है। वापिस आ वापिस आ। कुछ दिख रहा नहीं है, मैं थोड़ी देर में कंटिन्यू करता हूँ इसे। अखिल वापिस आओ। गाइस हम फंस चुके हैं, आगे रास्ता नहीं है, कैमरा बहुत गंदा हो गया। अमेज़न के जंगलों में अब हमें वापिस जाना है, वापिस जाने की तैयारी करो गाइस। वैसे हम वापिस जा रहे हैं, आगे रास्ता नहीं है, अब इधर से ही वापिस जाना पड़ेगा और झाड़ पकड़ पकड़ के जाना पड़ेगा गाइस। चल आदित्य तू आगे। आदित्य रुक, तू लास्ट पे चल, मैं आगे कवर करता हूँ। अखिल को बीच में रख। गाइस कल जगह पर घुस गए। ये देखिए हमारे बंदे पीछे आ गए। गाइस ये पत्ते दब रहे हैं तो पैर पकड़ के चलना कुछ। चलो भाई वही राजा, ये लोग पीछे से आ रहे हैं, देखिए ये हमारी टीम है पूरी। निकल उस जगह से फॉल बैक किया हमने। ये है हमारा हैरिस, इसने सर पे कफन बांध लिया है। ये हमारा अंपायर जो हम बहुत ही मुश्किल से आए ऊपर से। गाइस फाइनली खड़े हो गए हम, अभी तक हम बैठ के चल रहे थे। गाइस ये देखिए हमारी टीम आ गई। गाइस कैक्टस वाला लैंडमार्क आ गया, कैक्टस वाला। एनसीसी वाला मतलब हम सही रास्ते पे। और वन जैसे फुटबॉलर चल भी नहीं पा रहे। नहीं बच गए गाइस। स्लिपरी तो बहुत है लेकिन हम नहीं गिरेंगे क्योंकि हम बाकी जैसे नहीं हैं। गाइस ये रास्ते से जा रहे हैं हम। ये बहुत ही चढ़ने में हमें बहुत ही मुश्किल आई, अब उतर रहे हैं। बहुत गंदा स्लिप हो रहा है, कोई आइडिया नहीं हम कहाँ गिर जाए गाइस, क्योंकि स्लिप बहुत है। और जूता है किसी का लगता है गाइस, हम सही रास्ते पे पहले भी दिखा था लेकिन हम गलत रास्ते पे थे। बारिश से आया होगा, फ्लड से ये जूता, या ऊपर से फेंका है किसी ने पहाड़ से। ये देखिए घातक, ये देखिए गाइस घातक। गाइस ये देखिए वंश के जूते देखिए, अखिल के जूते देखिए, मेरे जूते देखिए। आप मेरे हाथ देखेंगे तो आपको हाथ देखिए गाइस, ये देखिए गाइस हाथ, ये देखिए हाथों की देखिए क्या हालत है। ये देखिए गाइस आगे घातक चल रही है, गाने नहीं रुकने चाहिए। ये कांटे वाले पेड़ हैं इसमें। ये देखिए कांटे देखिए कितने, ये देखिए इनसे जा रहे हैं हम, और गाने नहीं रुकेंगे लेकिन, क्योंकि जहाँ पे नेट है वहाँ पे गाने। इस पेड़ पे देखो क्या है, इसको मत पकड़ना गाइस ये पेड़ देखिए आप, कितने कांटे हैं। बच गया मैं फिर से एक बार, लेकिन और इसमें हम घिस के आए हैं। बैग की हालत देखिए, कपड़ों की हालत देखिए गाइस, बहुत मुश्किल हो रही है। लेकिन गाइस जूता फिर से दिखा, लेकिन ये जूतों ने गलत डायरेक्शन दिखाई हमें आज, और हम बहुत ही गलत रास्ते से आए गाइस, बहुत बुरी हालत है, लेकिन हम ट्राई करेंगे। ये घातक टीम है हमारी। गाइस ये देखिए कैसा रास्ता है, ये देखिए और हैरिस हमारे साथ चल रहा है। देखिए हमारे पाँव, चंदन बहुत आराम से आ सकते हैं, चंदन आराम से आना। चंदन लंबी टांगों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं पहाड़ उतरने में। ये देखिए गाइस ये पहाड़ है पार,
पहाड़ तो दिख नहीं पाएंगे आपको, अभी सुबह दिखाएंगे आपको। ये हाथ नहीं छोड़ना, साथ नहीं छोड़ना वाली नीति है। मैं और आदित्य आप लास्ट पे चलेंगे क्योंकि हम आगे फौज को जाने चाहिए। पानी अगर है तो हमें पिला दीजिए थोड़ा। नहीं है, बंद कर दीजिए गाइस। तू आगे ही चलता यार, थोड़ा मैं हरी सी पीछे। आदित्य पीछे आओ मेरे साथ। चल मैं और चंदन चलते। ठीक है ठीक है। ये देखिए गाइस, रास्ता नहीं मिला। अब हम रास्ता चेंज करके जाएंगे। अब हम झरने से ऊपर जाएंगे, वाटरफॉल से। ऐसा हमारा टीम कैरी है। और मैं बहुत ही, देखिए गाइस रास्ता देखिए आप, चलने की कोई सुविधा नहीं है। यहाँ से जंगली जानवर भी नहीं चले, लेकिन हमारे लौंडे जंगली जानवरों से कम नहीं है। प्लीज़ हम रिकमेंड करेंगे आपको, इस रास्ते से आप कभी मत जाइएगा। इस रास्ते से मत जाइए, दिन को रात को कभी मत जाइए। और हमने तो बहुत गलती की जो रात को आए हम, लेकिन हम अब रास्ता चेंज करेंगे और हम देखेंगे गाइस हमारे दोस्तों की क्या हालत है। गाइस प्लीज़ लाइन में, एक लाइन में गाइस, सब एक लाइन में प्लीज़, प्लीज़ एक लाइन में गाइस, एक लाइन में सब। हैरी शक्ल दिखाइए गाइस, एक लाइन में। देखिए गाइस मेरे दोस्तों की हालत देखिए। ये देखिए चींटियाँ चढ़ी हुई हैं। देखिए गाइस, ये देखो बहुत लगी हुई है। ये आदित्य है। गाइस अभी हम नीचे आ गए। थोड़ा सा प्लेन टेरेन दिखा है हमें, थोड़ा सा ठीक दिख रहा है, थोड़ा ओपन है ये। अब हम क्रॉस करेंगे। हमें यहाँ से लाइट्स दिख रही हैं गांव की। इस जंगल में गए थे गाइस, अभी रात को हम जंगल नहीं दिखा सकते लेकिन इस जंगल में गए थे। सब बिल्कुल सही चल रहा था, बस हमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है क्योंकि हम रात में आए हैं। वंश बहुत परेशान है। एडवेंचर किया है, वंश कह रहा है मैं कुछ लाइफ में किसी ने नहीं किया होगा। हमने बेर ग्रिल से भी 10 गुना एडवेंचर किया है। पैदल जा रहे हैं, रास्ता नहीं है, रास्ता चेंज किया हमने। यहाँ से जाएंगे अब हम। कमान गाइस, कमान चलिए। हाँ तो दोस्तों देख लो, अभी हम गुप्त दरवाज़ा से अंदर आए हैं। इतना नीचे आ चुके कि पूरा पानी भर चुका है। हम जा ही नहीं सकते। पूरा विसापुर फोर्ट का गुप्त दरवाजा है। अभी सुबह होने का वेट कर रहे हैं। थोड़ी थोड़ी रोशनियाँ ना चालू हो चुकी है। पूरा नाइट ट्रैक किया है। रात को 5 बजे के निकले हुए हैं, कल शाम के हम। पूरा रात चले, पूरा विसापुर हमने एक रात को एक्सप्लोर किया। पूरा रात चल के आए हैं। हमारी कैब भी गुम हो गई और लड़की की कैब आपने देखी अपनी? मैं पता इसलिए देता नहीं है। अच्छा, ज़्यादा नहीं मारता बोला। एक लाख में फाइन जाएगा। मैं दूंगा तो ऊपर जाएगा। थोड़ा सा नीचे झुकना है, इधर नीचे जो क्या था, नीचे झुकना है। नहीं, घातक कमांडर है वो, बाहर से निकलेगा। कहाँ जा रहे? वो ग्रैंड एंट्री ले रहे हैं। हम लोग आगे बाहर दूसरी साइड पे जा रहे हैं हम लोग। गुप्त दरवाज़ा वो रहा ये, दिख नहीं रहा होगा आपको, आते वक्त दिखाते हैं। चलो पीक पे जाने लगे हैं। जा रहा है उधर, है क्या वाटरफॉल? ओह ओह, चेक करो गाइस, ये पूरा तोप का एरिया है और ये टूटी हुई है तोप। वाह, चेक करो। फाइनली वी रीच्ड द टॉप। ये देखिए सुबह का नज़ारा। हुआ नहीं है लेकिन ये है पहली सुबह। लाइट ऑफ कर दीजिए हरीश। यहाँ से नीचे गाइस जो गया वो फ्लाइंग कर सकता है, उड़ सकता है। सही बात। अभी क्लाउड्स, सुबह क्लाउड्स दिखेंगे उड़ते हुए आते हुए। सुबह होने लगी तो ऐसी कुछ समझ लो। पत्थर से बनती है ना पूरी है? अरे पत्थर है, लोहा है क्या? ये यहाँ पे रही बालकनी, दिख रही है क्या आप लोगों को? ये रही बालकनी। ओ नीचे नहीं हिलेगा भाई वो, पुली पानी वगैरह ऊपर लाने के लिए। बंदे खींचने के लिए
4 लोग ही आए अभी तो सुपर घातक आ गया है, बाकी वाले पीछे हैं। मेला हाँ मेला मूवी में ना, मेला मूवी यहीं पे शूट हुई है क्या? कौन सा वाला स्टेप? मुझे लटका दो ऊपर।